हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल डियर गुरुजी। दोस्तों, एसएसबी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के तरफ से स्किल टेस्ट स्लैश टाइपिंग टेस्ट का जो एडमिट कार्ड है दोस्तों, वो रिलीज कर दिया गया है। ये दोस्तों 2020 का वैकेंसी है जिसे अभी जाकर रिलीज किया गया है। तो आइए दोस्तों, आपको बताते हैं कि किस प्रकार आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। तो चलिए, सबसे पहले आपको जाना है क्रोम ब्राउज़र पर। क्रोम ब्राउज़र पर जाने के बाद आपको वहाँ सर्च मारना है SSBRECT.gov.in। वहाँ जाने के बाद आपको सर्च करना है दोस्तों। सर्च ऑप्शन आने के बाद आप देख पा रहे होंगे राइट साइड में आपका रेड कलर में ब्लिंक कर रहा है डाउनलोड एडमिट कार्ड। क्लिक हेयर टू डाउनलोड एडमिट कार्ड फॉर स्किल या टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल। वहाँ आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जहाँ एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा वो पेज खुलेगा। वहाँ पर आने के बाद आपको दोस्तों अपना रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर डालना होगा, आपका जो पासवर्ड है वो डालना होगा, और नीचे दोस्तों कैप्चा दिया हुआ है वो डालना होगा। वो डालकर आप लॉगिन करेंगे तो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। बाय द वे, अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भूल गए हैं तो आप यहाँ नीचे जाकर फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे। फॉरगेट पासवर्ड क्लिक करने के बाद अपना रजिस्ट्रेशन आई फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे दोस्तों, तो आपको रजिस्ट्रेशन आईडी, डेट ऑफ बर्थ और नीचे जो है कैप्चा कोड वो डालकर सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद आपका जो पासवर्ड होगा वो फॉरगेट हो जाएगा, और उसके बाद आप अपना फिर से वहाँ पर लॉगिन करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, यही इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचाना था। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और इसे शेयर कर दीजिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि पल पल का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। अगर आपको कोई लिंक अगर नहीं मिल रहा है अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए, तो आप मेरे चैनल में डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं अपना एडमिट कार्ड। तो दोस्तों, इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।